हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नए वीडियो में। तो ये है डेटन का सैमसंग कंपनी का एसी सर्विस करने आए हैं। ज़्यादा गंदा नहीं है, ये कोयल में ब्लोर ही जिंदा है। इसको वॉश कर लेते हैं। इसका जैकेट पहना रहे हैं। जैकेट पहनने के बाद ये वॉश कर लेते हैं इसका बढ़िया तरीके से। ऊपर कोयल में तो ज़्यादा गंदा नहीं था उसी में। चलिए ये बाहर आ चुके हैं। इसमें जो है कस्टमर का कंप्लेंट था कि आवाज़ आ रहा है, बंदा घूमता है, तो खोल के देखते क्या है। इस देखिए इसमें जो है गिलहरी घोंसला बना के रखा था और 2 बच्चा भी दिया है। पूरा गंदा फैला कर रख दिया है इसको। तो चलिए इसको जल्दी से खोल के अच्छा से साफ करते हैं पानी से। देखिए इस प्रकार से वॉश कर रहे हैं। इसी में और भी काफ़ी गंदा निकला था, इसको बढ़िया तरीके से साफ कर रहा है। इसको साफ करने के बाद इसका कैबिनेट को वॉश कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं कैबिनेट ले आए हैं या कैबिनेट वॉश करने के लिए। कैबिनेट वॉश हो रहा है, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दें। चलिए कैबिनेट लगा लेते हैं आप। ये कैबिनेट देख सकते हैं किस प्रकार से क्लीन हुआ है, बहुत बढ़िया तरीका से। कैबिनेट लगाते हैं, इंतकाम माई कैबिनेट लगा रहे हैं। कैबिनेट हमारा लग चुका है, देख सकते हैं। कैबिनेट लगने के बाद इसका एसी को ऑन करेंगे और किस प्रकार से कूलिंग हो रहा चेक करेंगे। एसी ऑन कर चुके हैं और बहुत बढ़िया कूलिंग कर रहा था एसी। ठीक है, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।